आयुर्वेद में महत्वपूर्ण स्थान रखने वाली गिलोय का उपयोग काढ़े के रूप में किया जाता है। बॉटनिकल नेम टिनोस्पोरा कार्डिफोलिया, जो कि एक इम्यूनिटी बूस्टर प्लांट है और बेल के रूप में होता है, जो दूसरे पेड़ों या किसी सहारे के जरिए ऊपर की ओर ग्रो होता है। डाइजेशन को अच्छा करता है। सर्दी, बुखार, जुकाम, खांसी में काफ़ी लाभकारी होता है, लेकिन गर्भवती महिलाएं और बच्चे तथा डायबिटीज़ पेशेंट डॉक्टर की सलाह से ही इसका उपयोग करें।